श्री सुबोध भार्गव चेयरमैन भारतीय युवा शक्ति ट्रस्टे एंटरप्रोनरशिप डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया એટલે કે ઈડીઆઈઆઈ અમદાવાદ દ્વારા આયોજિત સાતમું ડૉક્ટર વીજી પટેલ સ્મૃતિ વ્યાખ્યાનને સંબોધન કર્યું શ્રેણીનું આ સાતમું વ્યાખ્યાન ઈડીઆઈઆઈ કેમ્પસ ખાતે યોજાયું હતું જેનો વિષય જોબ સિકર્સ ટુ જોબ ક્રિએટર્સ હતો ઈડીઆઈઆઈએ તેમના સ્થાપક પદ્મશ્રી ડૉક્ટર વીજી પટેલને ચાર એપ્રિલ બે હજાર ઓગણીસના રોજ ગુમાવ્યા હતા ઉદ્યોગ સાહસ ક્ષેત્રે તેમના મહાન કાર્યની સ્મૃતિમાં સંસ્થાએ બે હજાર ઓગણીસથી આ વાર્ષિક વ્યાખ્યાન શ્રેણી શરૂ કરી હતી વિચારો शेयर करने का जो मौका मिला उसके लिए बहुत आभारी हूँ क्योंकि मेरा जो बहुत अरसे पहले डॉक्टर बीजी पटेल से संबंध रहा एक ईडीआई के डायरेक्टर के रूप में वो बहुत इंटरेस्टिंग था उनसे जो प्रेरणा मिली उनका जो काम देखा वो बहुत मोटिवेटेड थी हम सब लोगों के लिए और आज ये देख के कि उनकी जो विजन थी ईडीआई के बारे में कि इनके जो इंटरप्रन्योर हैं वो सिर्फ संपत्ति ही नहीं बनाएं वेल्थ ही ना बनाएं बट सोशल सर्विस भी करें लाइफ आ, की जो आशाएं हैं उनको पूरी करें लोगों की अपनी ही नहीं औरों की और उन्होंने जो खास मंत्र दिया था वो ये था के इंटरप्रेन्योर वो लोग होते हैं जो नौकरी नहीं ढूंढते बट नौकरी बनाते हैं नौकरी देते हैं मेरा नाम सुनील शुक्ल है महानिदेशक भारतीय उद्यमिता विकास संस्थान ई वैसे तो डॉक्टर वीजी पटेल को हम हमेशा याद करते हैं लेकिन आज का दिन हमारे लिए खास है क्योंकि आज ही के दिन उन्नीस में उनका जन्म हुआ था और दुर्भाग्य से 2019 में 4 अप्रैल को हमने उन्हें खो दिया लेकिन उनके विचार उनके आदर्श हमें हमेशा प्रेरणा देते हैं और उन्हीं को याद करने के लिए हमने ये मेमोरियल लेक्चर सीरीज़ रखी हुई है जिसमें आज सुबोध भार्गव जी का बहुत बढ़िया व्याख्यान हुआ जिसमें स्टूडेंट्स के लिए फैकल्टी के लिए आंट्रप्रेनोर्स के लिए इनोवेटर्स के लिए सबके लिए एक संदेश था रिपोर्ट बाय अश्विन भारत मिरर अहमदाबाद